देखो देखो ये उठा। И как бы его не ругали, а гулять-то все идут. Вот, кстати, очень часто его сравнивают. तो गाइस आज हम घूमने जा रहे हैं। ये टैक्सी आ गई है, ये टैक्सी है, ये यशु भाई। पैदल आना पड़ेगा मुझे साइड। ट्रांसमीटर यूज कर रहे हैं ये भी। मॉन्स्टर बाइक होनी चाहिए। भाई ये चर्च है, टेम्पल है भाई, मुझे खुद नहीं पता। दिख रहा है आपको? बारा जम गया, वो पता नहीं भाई क्या कर रहा है यार। तो गाइस अब हम पहुंच गए हैं, मेरी टैक्सी। अब चलते हैं। ऐसा फील आ रहा है जैसे मंदिरों में जाते हैं, इंडिया में जाते हैं मंदिरों में, ऐसा फील आ रहा है थोड़ा। जस्सा प्रधान, 1 फोटो प्लीज। भाई क्या सीन है, क्या देख लिया? आगे देख। क्या देख लिया ये? तो भाई ये आ रहे होगे, और ये देखो सीन, मजा ही आ रहा है भाई देखने में। इतना कैमरे में इतना नहीं देख पा रहे जितना रियल में कितना मजा आ रहा होगा। तो भाई देखो बज गए हैं 1:30। कुछ ऐसा सीन है।
हलवा है। भाई बहुत कम लोग देख रहे हैं, इंडिया की तरह नहीं है कि लोग ही लोग दिखते हैं, किसी को बहुत कम है। इंडिया में यार इतने में तो बहुत ज़्यादा लोग दिख जाएंगे। हेलो ब्रो, हाउ आर यू? Where are you from? Where are you from? You're from Russia. Okay. Thanks, спасибо, thank you. भाई ब्रिज है, ब्रिज पे भी चलेंगे। नीचे का सीन तुम देखिए, है जगह जाने के नीचे। चल चलते हैं। ये उतरने की जगह, यहाँ से उतर। भैया गिर जाएंगे यार। ये ब्रिज देख रहे हो तुम, यहाँ पे यस्सु। चल चल चल। यहाँ पे यस्सु नीचे जाने की कोशिश कर रहा है, ऐसे फिसल फिसल के। आजा मेरे भाई, आजा वापस आजा। ये यूपी का कहीं ना मानेंगे, कहीं ना मानेंगे, सब जगह दिखाएंगे अपनी हवाबाजी दिखानी है। आजा। तो भैया मैं भी जा रहा हूँ नीचे। यस्सु गिर गो ना, दिक्कत आ जाएगी भारी। भाई दूसरी आ रही है ये। भाई यहाँ पे मछली पकड़ रहे हैं, पता नहीं कौन सा तरीका लगा रहे हैं। बर्फ में ऐसे पकड़ते हैं, कुछ क्या लगा रहे हैं तरीका। पर भाई बाइक वालों ने मजा कर दिया सच में। तो भाई देखो देखो, ये उठा। स्नो में बाइक चलाने का मजा ही अलग है भाई। जहाँ गिर गया भाई, ये खाली इंडिया नहीं कर सकते, कोई दूर दूर तक कोई नहीं दिख रहा, दूर दूर तक खाली मैं और यस्सु हैं, जस्सा प्रधान। नहीं तो भाई दूर दूर तक देखो स्नो है यार। देखो भाई ब्रिज तो है ही। तो भाई देखो यहाँ से फिसल रहे हैं। आराम से जाना पड़ रहा है।
भाई हमारी गलती हो गई क्योंकि हम सोच रहे थे फ्री में कर रहे हैं भाई, 300 रूपये ले लिए इन्होंने हमसे फोटो खिंचाने के, खाली ऐश तैश हो गई यहाँ। तो भाई अब हम खाने आए हैं और ये सुबह वाली कहानी बता। 100 रुपये भाई, 200 रुपये ले लिए, हमको पता नहीं था फोटो खिंचाने के। तो बोले फोटो खिंचाने के बाद कि हाँ जी 300 रुपये ले रहा था, 200 में छुटा के आए अपनी जान। भाग जाते तो क्या होता, पुलिस पकड़ती। हाँ चल कोई बात नहीं भाई, 200 रुपये चलेगा। चल खाना खाते हैं हम।